दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा। जी हाँ, जैसे कि आप किसी का यहाँ पे स्टोरी देखते हैं तो इसमें यहाँ पे सॉन्ग चल रहा है, इसका आवाज नहीं सुनाई दे रहा। जी हाँ, जैसे कि आप देख पाएंगे कोई भी हम यहाँ पे स्टोरी देख रहे हैं लेकिन उसका जो है यहाँ पे आवाज सुनाई नहीं दे रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से ठीक कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ। तो उसके लिए क्या करेंगे, वीडियो को एंड तक देखेंगे, वीडियो को जरा भी स्किप नहीं करेंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस तो पहले आपको 2-3 सेटिंग करना है। अगर आप दो तीन सेटिंग करते हैं तो आपका प्रॉब्लम जो है 100% क्लियर ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो गाइस सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको चले जाना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है फेसबुक। ठीक है, यहाँ पे फेसबुक को आपको सर्च कर लेना है, यहाँ पे फेसबुक आपको सर्च करना है। ठीक है, सर्च करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन शो कर रहा है। ठीक है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा खुद का ये अपडेट नहीं है तो इसकी वजह से वहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, क्योंकि होता क्या है गाइस, जैसे कि आपका जो फेसबुक रहता है वो पुराना वर्जन रहता है, अभी के टाइम पे जो नया वर्जन रहता है तो उसमें नए नए सॉन्ग जो है ऐड हुए रहते हैं। तो इसकी वजह से आपका जो पुराना वर्जन रहता है जो आपका फेसबुक उसमें ऐड नहीं रहता है, तो इसकी वजह से उसमें साउंड नहीं सुनाई देता है। ठीक है, सबसे पहला काम आपको यहाँ पे अपने फेसबुक को अपडेट कर लें कि आपका जो ऐप है नया वर्जन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इसमें जो नए नए सॉन्ग ऐड हुए तो सब इसके अंदर में आ जाएगा। ठीक है, तो आपको अपना फेसबुक को अपडेट कर लेना है। अगर यहाँ पे आप ये चीज अपडेट करते हैं तो आपका प्रॉब्लम जो है इससे भी ठीक हो जाएगा। अगर नहीं ठीक होता तो दूसरा सेटिंग करने के लिए आपको बाहर आना है। बाहर आने के बाद आपको चले जाना है अपने सेटिंग में। ठीक है, आपका अपना सेटिंग ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पे चले जाना है, यहाँ पे दिखेगा ऐप, आप ऐप में चले जाना है, ऐप में चले जाना है। मतलब गाइस आपको वहां जाना है जहाँ पे आपका सारा ऐप रहता होगा। ठीक है, आपको वहां पे आना है, सर्च बार में टाइप करना है, यहाँ पे सर्च करना है फेसबुक। ठीक है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। तो आप फेसबुक पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे एक बार आप फोर्स स्टॉप पे क्लिक करेंगे, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद स्टोरेज यूज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लियर कैश करेंगे। ठीक है, क्लियर डाटा नहीं करना है, बस इतना चीज आपको इसके अंदर में करना है। अगर आप इतना चीज करते हैं तो आपका जो प्रॉब्लम है 100% के लिए ठीक हो जाएगा। ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, 100% गारंटी के साथ बोलता हूँ गाइस कि आपका प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद है। वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।